दोस्तों, मैं हूं भवर सिंह और आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज 19 नवंबर है और आज उस महान वीरांगना देशभक्त नारी की जयंती है जिसने आजादी की अलग जगाई और हम सब भारतीयों को एक नई प्रेरणा ऊर्जा के साथ में अंग्रेजों से लोहा लेने के लिए प्रेरित किया। जी हाँ दोस्तों, आप ठीक समझे, आज झांसी की रानी लक्ष्मीबाई की जयंती। आज ही के दिन 19 नवंबर 1828 को एक ब्राह्मण परिवार में वाराणसी में उनका जन्म हुआ था। उनके पिता का नाम मोरापंत तांबे था और उनकी माता का नाम भागीरथी देवी था। मात्र 4 साल की उम्र में उनकी माताजी का स्वर्गवास हो गया था। तत्पश्चात उनके पिताजी ने उनको पाल पोस करके बड़ा किया और मात्र 14 साल की उम्र में 1842 में उनकी शादी झांसी के राजा गंगाधर राव नेवलकर के साथ में हुई। बचपन में उनका नाम मणिवर्णिका था और प्रेम से उनको मनु कहा जाता था, लेकिन शादी के बाद में उनका नाम रखा गया लक्ष्मीबाई। उनके पति का शीघ्र देहावसान हो गया तो उन्होंने दत्तक पुत्र के रूप में दामोदर राव को गोद लिया। हालांकि उनके पहले एक पुत्र हुआ था लेकिन वो जल्दी चल बसा, तो झांसी को जब्त कर लिया गया। लेकिन वहां के लोगों ने और झांसी की रानी लक्ष्मीबाई ने विद्रोह किया और अंग्रेजों के कस से लोहा लिया और घोड़े पर बैठ करके अपने दत्तक पुत्र को पीठ पर बांध करके, जैसा आप देख रहे हैं फोटो में, और दोनों हाथों में तलवार लेकर के जो रणभूमि में पराक्रम दिखाया, शौर्य दिखाई, वीरता दिखाई, उसके सामने अंग्रेजों के दांत खट्टे हो गए। काश ग्वालियर के सिंधिया शिवाजी राव ने यदि समर्थन किया होता तो उस समय भारतीय इतिहास बदल जाता। काश झांसी की रानी लक्ष्मीबाई का घोड़ा नाले पर नहीं अटका होता और चेतक से कुछ उस घोड़े ने प्रेरणा ली होती तो वो भी दुनिया में अमर हो जाता चेतक की तरह। औद्रा कुमारी चौहान द्वारा लिखी गई झांसी की रानी लक्ष्मीबाई की कविता जो हमने बचपन में खूब पढ़ी है, विद्यालयों में आज भी विद्यालयों में पढ़ाई जाती है। सिंहासन हिल उठे राजवंशों ने भ्रकुटी तानी थी। तो आइए दोस्तों सुनते हैं वो कविता। सिंहासन हिल उठे राजवंशों ने भ्रकुटी तानी थी, बुढ़े भारत में भी आई फिर से नई रवानी थी। गुमी हुई आजादी की कीमत सबने पहचानी थी, दूर फिरंगी को करने की सबने मन में ठानी थी। चमक उठी सन 57 में वह तलवार पुरानी थी और बुंदेले हर बोलों के मुंह हमने सुनी कहानी थी। खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी। कानपुर के नाना के मुंह बोली बहन छबीली थी, लक्ष्मीबाई नाम पिता की वो संतान अकेली थी। नाना के संग पढ़ती थी वो, नाना के संग खेली थी। बर्छी ढाल कृपाल कटारी उसकी यही सहेली थी। वीर शिवाजी की गाथाएं उनकी याद जुबानी थी और बुंदेले हर बोलों के मुंह हमने सुनी कहानी थी। खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी। लक्ष्मी थी या दुर्गा थी वो स्वयं वीरता की अवतार, देख मराठे पुलकित होते उसके तलवार के वार। नकली युद्ध व्यू की रचना और खेलना खूब शिकार, सैन्य घेरना दुर्ग तोड़ना, यह थे उसके प्रिय खिलवाड़। महाराष्ट्र कुल देवी उनकी भी आराध्य भवानी थी और बुंदेले हर बोलों के मुंह हमने सुनी कहानी थी। खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी। हुई वीरता की वैभव के साथ सगाई झांसी में, ब्याह हुआ बन आई रानी लक्ष्मीबाई झांसी में। राजमहल में बदी सेनाई खुशियां छाई झांसी में, सुंगत बुंदेले की वृद्धावली सी हो गई झांसी में। चित्रा ने अर्जुन को पाया, वीर शिवा से मिली भवानी थी। बुंदेले हर बोलों के मुंह हमने सुनी कहानी थी और खूब लड़ी मर्दानी हो तो झांसी वाली रानी थी। उदित हुआ सौभाग्य मुदित महलों में उजियारी छाई, किंतु काल गति चुपके चुपके काली घटा लेकर के आई। तीर चलाने वाली कर में उसे चूड़ियां कब बहाई, रानी विधवा हुई विधि को भी दया नहीं आई। निसंतान मरे राजा जी रानी शोक समानी थी और बुंदेले हर बोलों के मुंह हमने सुनी कहानी थी। खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी। बुझा दीप झांसी का तब डल हौजी मन में हर्षाया, राज्य हड़पने का इसने यह अच्छा अवसर पाया। फौरन फौज भेज दुर्ग पर अपना झंडा फहराया, लावारिस का वारिस बनकर ब्रिटिश राज झांसी में आया। अरसुपुर रानी ने देखा झांसी हुई वीरानी थी, बुंदेले हर बोलों के मुंह हमने सुनी कहानी थी और खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी। अनु ने विनय नहीं सुनती, विकट शासकों की मैया, व्यापारी बन दया चाहता था जब वो भारत आया। डल हौजी ने पैर पसारे अब तो पलट गई काया, राजा नवाबों को भी उसने पैरों ठुकराया। रानी दासी बनी बनी दासी अब महारानी थी, बुंदेले हर बोलों के मुंह हमने सुनी कहानी थी और खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी। छीनी राजधानी दिल्ली लखनऊ छीना बातों बात, कैद पेशवा था बिठुर में हुआ नागपुर का भी घात। उदयपुर तंजौर सतारा कर्नाटक का कौन बिसात, जबकि सिंध पंजाब ब्रह्म पर अभी हुआ था वज्र निजपात। बंगाल मद्रास आदि की भी तो कई यही कहानी थी, बुंदेले हर बोलों के मुंह हमने सुनी कहानी थी। खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी। रानी रोई रनवासों में बेगम गुमसी थी बेजार, उसके कपड़े गहने बिकते थे कलकत्ता के बाजार। सरे आम नीलाम छपते थे अंग्रेजों के अखबार, नागपुर के जेवर ले लो लखनऊ के ले लो 9 लाख हार।
यों पर्दे की इज्जत परदेसी के हाथ बिकानी थी, और बुंदेले हर बोलों के मुंह हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी। कुटियों में भी विषम वेदना, महलों में आहत अपमान, वीर सैनिकों को मान में था अपने पुरखों का अभिमान। नाना दुदुपत पेशवा जुटा रहा था सब सामान, बहन छबीली ने रणचंडी का कर दिया था प्रकट आह्वान। हुआ यज्ञ आरंभ उन्हें तो सोई ज्योति जगानी थी, और बुंदेले हर बोलों के मुंह हमने सुनी कहानी थी, और खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी। महलों ने दी आग, झोपड़ी ने ज्वाला सुलगाई, यह स्वतंत्रता की चिंगारी अंतरतम से आई। झांसी चेती, दिल्ली चेती, लखनऊ लपटे छाई थी, मेरठ कानपुर पटना ने भारी धूम मचाई थी। जबलपुर कोल्हापुर में भी कुछ हलचल उकसानी थी, बुंदेले हर बोलों के मुंह हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी। इस स्वतंत्रता महायज्ञ में कोई वीरवर आए काम, नाना दुदुपत, तातिया चतुर, अजीमुल्ला सरनाम, अहमद शाह मौलवी, ठाकुर कुंवर सिंह, सैनिक अभिराम, भारत के इतिहास गगन में अमर रहेंगे जिनके नाम। लेकिन आज जुर्म कहलाती उनकी वो कुर्बानी थी, बुंदेले हर बोलों के मुंह हमने सुनी कहानी थी, और खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी। इनकी गाथा छोड़ चले अब झांसी के मैदानों में, जहां खड़ी है लक्ष्मीबाई मर्द बनी मर्दानों में। लेफ्टिनेंट वॉकर आ गया, आगे बढ़ा जवानों में, रानी ने तलवार खींच ली, हुआ धुंध आसमानों में। जख्मी होकर वॉकर भागा, उसे अजीब हैरानी थी, और बुंदेले हर बोलों के मुंह हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी। रानी बढ़ी कालपी आई, कर 100 मील निरंतर पार, घोड़ा अटक गिरा भूमि पर, गया स्वर्ग तत्काल सिदार। यमुना तट पर अंग्रेजों ने फिर खाई रानी से हार, विजय रानी आगे चली गई, किया ग्वालियर पर अधिकार। अंग्रेजों के मित्र सिंधिया ने छोड़ी राजधानी थी, और बुंदेले हर बोलों के मुंह हमने सुनी कहानी थी, और खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी। विजय मिली पर अंग्रेजों की फिर सेना घिर आई थी, अब के जनरल स्मिथ सम्मुख था, उसने मुंह की खाई थी। कान्हा और मंदरा सखिया रानी के संग आई थी, युद्ध क्षेत्र में उन दोनों ने भारी मार मचाई थी, पर पीछे डलहौजी आ गया, हाय गिरी अब रानी थी। बुंदेले हर बोलों के मुंह हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी। तो भी रानी मार काट कर चलती बनी सैन्य के पार, किंतु सामने नाला आ गया वो संकट विषम अपार। घोड़ा अड़ा, नया घोड़ा था, इतने में आ गए अवार। रानी एक शत्रु बहु तेरे, होने लगे वार पर वार। घायल होकर गिरी सिंहनी, उसे वीर गति पानी थी, बुंदेले हर बोलों के मुंह हमने सुनी कहानी थी, और खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी। रानी गई सिदार चिता, अब उसकी दिव्य सवारी थी, मिला तेज से तेज की वो सच्ची अधिकारी थी। अभी उम्र कुल 23 की थी, मनुज नहीं अवतारी थी, हमको जीवित करने आई बनी स्वतंत्रता नारी थी। दिखा गई पथ, सिखा गई हमको जो सीख सिखानी थी, और बुंदेले हर बोलों के मुंह हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी। जाओ रानी याद रखेंगे ये कर्तव्य भारतवासी, यह तेरा बलिदान जगाएगा स्वतंत्रता अविनाशी। होंगे चुप इतिहास, लगे सच्चाई को चाहे फांसी, वो मदमाती विजय मिटा दे गोलों से चाहे झांसी। तेरा स्मारक तू ही होंगे, तू खुद अमिट निशानी थी, और बुंदेले हर बोलों के मुंह हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी। दोस्तों कैसी लगी आपको ये कविता? आप शेयर करें, सब्सक्राइब करें, लाइक करें। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।